Hello friends, how are you? Welcome to Trypanosis Center. Let's see what is our topic today. Sexually transmitted disease means STD. The STD is a sexual transmitted disease. The disease that is transmitted through the sexual contact are known as a sexual transmitted disease. A sexual transmitted disease are those diseases that are the transmitted by their mucous membranes and secretion of the sexual organ. And thorough there is rectum and syphilis is gonorrhea and AIDS are some of sexual transmitted diseases. Friend, here a sexual transmitted disease means to STD. There is a first is a acquired immunodeficiency syndrome. There is a STD disease. A first here AIDS. The AIDS is a mean to the acquired immunodeficiency syndrome. It is a pandemic disease. It is a pandemic disease in all over world. The words immunodeficiency signifies that a immunosystem become a very big. There is a immunodeficiency mean a immunosystem is very big. It is a disease a cell immediately immunosystem of their body. There is the most important here. Here the lymphocytes are the main cells of immunosystem. The T lymphocytes and B lymphocytes is here helper T lymphocytes play a great role in the regulating the immunosystem. There's a damage to the destructions of the helper lymphocyte lead to the development of a cellular immunodeficiency, which make the is a patient susceptible for wide variety of infection. Here show the AIDS virus is a HIV, the immunodeficiency virus. Here there is a shape of the virus shape and RNA, and there is made by the protein. The protein is the most important here, and the RNA is the center point and viral capsid here. There is a viral show of HIV, means human immunodeficiency virus. There are HIV. The mode of transmission of AIDS may be transmitted through any of following means. The first here, a sexual contact with the affected person. In India, the most common route of HIV transmission is through the unprotected heterosexual sex. There is a most of transmission on India. There are unprotected intersexual sex and using the same syringe and that use the affected person. And the blood transfusion, which is the contain human immunodeficiency virus, and the organ transplantation of the affected person, and artificial inseminations, there is a mainly causing, and from mother to newborn, there is a baby during the process of giving birth, there is a mode of transmission, and here incubation period here, the average period is a 28 month, or it may be range between to the 15 to 57 month. Here is the symptom. The sufferers may be show one or more of following symptom. A types of lung disease develop is a tuberculosis. There is a first symptom here. The lung disease is developed for tuberculosis. A skin cancer may be absorbed and nerve are affected. And brain is badly damaged with the loss of memory, ability of speak and to be a thing. And the next year, the number of platelets is the thrombocytes become less, and which may be cause of hemorrhages. The hemorrhages here is the platelets is down, and in a sub case of patient show the swelling, lymphocytes and fever and loss of weight. A fully blow is disease at a peak. The AIDS patient may be die with a 3 years. There is a most here. Here is a prevention and cure. No medication or vaccine is now as to be available against the HIV infection. There is no vaccines and no medicines available for a HIV infection. Therefore, a care has to be taken through the following measure. The first here, there should be not be any sexual contact with the person who has a HIV infection. Means STI. The same STIs cause some damage to the genital area and mucous layer, and thus the facilitate the entry of HIV into body. And use a disposable syringe and the needle. There is a disposable syringe and the needle. The blood to be transfused to be need a person should be free from HIV germs.
that is the most important. The fourth point here, a prostitution and the homosexuality should be avoided. That is the most important here. Prostitution and homosexuality is all around area, and their use of the condom should be avoided used to do intercourse. That is the most important. The use of condom should be avoided to use during to intercourse. The next aid is a control. AIDS can be detected by the ELISA test. There is a ELISA test in here of AIDS regarding, and there are three points which we are important to control STD. The partner notification, identification of the potentially infected contact, examination of treatment, and education of STD. This should be a part of general education and screening of STD. There are serological screening of groups such as a blood donor and woman before a given birth. Here one important fact about the HIV transmission. The HIV is a weak virus and hard to be get infected with. It cannot be transmitted through the air and water and outside the human body. A person cannot get AIDS by the hugging and sneezing of the infected person and the insect bite, including mosquito. On sharing the same combs, plate, glass, handkerchiefs and canis and the cutters. And a person cannot be AIDS by using a public toilet, swimming pool, shower and telephones. HIV cannot be transmitted by the beginning near to the someone, touching someone, is working with someone who is suffering from AIDS. That is the most important fact from HIV transmission. दोस्तों यहाँ पर जो हमारा टॉपिक आया है यौन संचारी रोग, यानी जो ये जो है एसटीडी रोग के नाम से भी जाना जाता है, इसको हम सेक्सुअल ट्रांसमिट डिसीज भी कहते हैं, यानी एसटीडी। देखिए ये यौन संपर्क से फैलने वाली बीमारी है। कहते हैं यौन संपर्क से जो है संचारित रोगों को यौन संचारी रोग कहते हैं, और इसको जो साधारण नाम जो है एसटीडी के नाम से भी जाना जाता है। तो फुल फॉर्म के रूप में अगर आ जाए तो आप याद रखना कि इसको जो है यौन संचारी रोग कहते हैं, और इंग्लिश में इसको सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज कहते हैं। कहते हैं यौन संचारी रोग वह रोग है जो श्लेष्मा झिल्ली और यौन अंगों के प्रसव यानी श्वेत के कारण होता है। यानी देखिए कहते हैं यौन अंगों जो होती है वहाँ से जो है श्लेष्मा सुलेशन करती है, यानी श्लेष्मा निकलती है, जिसके वजह से बीमारी होती है। गले व मलाशय के द्वारा भी संचलित होने की आशंका बनी रहती है। कहते हैं अगर देखा जाए पदनशान यानी सिफिलिसिस यानी गोनोरिया और एड्स आदि जो है यौन संबंधी रोग है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ है जिसके बारे में हम डिस्कस भी करेंगे। इसमें जो उपसाधक यानी जो है अतशाक कहलाता है, और सिफिलिस हो गया जो सुजाक के होते, या गोनेरिया ले लो तो वो भी सुजाक के रूप में होता है। सबसे बड़ा बीमारी जो है यहाँ पर एड्स है। एड्स जो है विश्वव्यापी बीमारी है जिसको जो कि यौन संचारी रोग के कारण होता है, यानी यौन संबंध बनाने के कारण ये बीमारी अधिक फैलती है। तो चलिए देखते हैं हमारा सबसे पहला जो है आज एड्स। एड्स क्या है? तो एड्स को अगर साधारण शब्दों में कहा जाए तो ए का मतलब होता है एक्वायर्ड, आई का मतलब इम्यूनो, डी का मतलब डेफिशिएंसी, एस का मतलब सिंड्रोम। अगर हिंदी में इसको रूपांतरित करें तो उसका मतलब होता है उपसर्जित प्रतिरक्षा हीनता संलक्षण, यानी अभिलक्षण कह लो या सिंड्रोम कह लो, बात इतना ही रहेगा। तो उपसर्जित प्रतिरक्षा हीनता जनन सिंड्रोम कहलाता है, क्योंकि इसमें जो होती है प्रतिरक्षा की जो है हीनता हो जाती है, यानी प्रतिरक्षा तंत्र जो है कार्य करना बंद कर देता है, यानी हमारे ये प्रतिरक्षा तंत्र पे जो है अटैक करता है। यह एक विश्वव्यापी रोग है और कहते हैं ये पूरे वर्ल्ड में फैली हुई है। रोगक्षम यानी प्रचार निमोडेफिशेंसी का आशय रोगक्षम तंत्र का जो है काफ़ी निर्बल हो जाना, यानी हमारा ह्यूमन सिस्टम जो होता है बिल्कुल लाचार हो जाता है, बिल्कुल ही जो है निर्बल हो जाता है। यह रोग शरीर की जो कोशिका प्रतिष्ठित जो है प्रतिरक्षा तंत्र से संबंधित है, और प्रतिरक्षा तंत्र पे भी इसका अटैक होता है। इसमें देखा जाए कि लसिकाणु और प्रतिरक्षा तंत्र की मुख्य कोशिकाएं हैं, जैसे टी लसिका कोशिका व बी लसिका कोशिकाएं। कहते हैं सहायक टी जो है लसिकाणु प्रतिरक्षा तंत्र के नियमन में एक बड़ी भूमिका निभाती है। सहायक जो है लसिकाणु के क्षतिग्रस्त या नष्ट होने से एक कोशिका प्रतिरक्षा अपर्याप्त विकसित होती है, जिसके कारण रोगी विभिन्न प्रकार के संक्रमण के प्रति काफ़ी संवेदनशील हो जाते हैं। यानी देखा जाए तो टी लसिका कोशिका और बी लसिका कोशिकाओं के जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर भूमिका रहती है, और कहते हैं कि एक कोशिका में प्रतिरक्षा अपर्याप्त विकसित होती है, जिसके कारण ये काफ़ी संवेदनशील हो जाती है। अगर हम यहाँ देखें जो है एचआईवी का जो है स्ट्रक्चर देखें, जो एड्स का ही है,
ये चित्र जो आपको दिख रहा होगा ये जो है एड्स का ही है, ठीक है ना। एड्स का जो वायरस होता है एचआईवी, इसका ही रूप यहाँ दिखाने की कोशिश किया गया है। एचआईवी का मतलब यही होता है कि ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस, यानी जो है मानव हिंताजनन विषाणु। तो ये जो होती है दोस्तों, अगर देखा जाए इसकी वायरस के स्ट्रक्चर यहाँ पर, तो आप देखोगे कि ये जो होती है ग्लूकोप्रोटीन का बना होता है, यानी इसकी बाहरी जो खोल होती है वो प्रोटीन का बना होता है। इसलिए जो है इसको ख़त्म करना संभव नहीं है, क्योंकि आपको पता ही कि हमारा शरीर जो है प्रोटीन से ही बना हुआ होता है। और मान लीजिए हम प्रोटीन को नष्ट करने के लिए, यानी अगर हम वायरस के ऊपर जो प्रोटीन लगी हुई है उसको नष्ट करने के लिए हम अगर मेडिसिन का यूज़ करते हैं, तो ये हमारे ही जो प्रोटीन से बना हुआ शरीर है उनको ही नष्ट करने लग जाएगा। इसलिए जो है दवा का भी इस पर कोई असर नहीं रहता। अगर आप दवा भी इसको मारने के लिए देते हो तो हमारे प्रोटीन मर जाते हैं, जिसकी वजह से इंसानों की मृत्यु भी हो जाएगी। तो इसलिए ये लाइलाज बीमारी है, ठीक है, इसका कोई इलाज नहीं है और ना ही कोई इसका कोई दवा है। तो इसका सबसे बड़ा दवा तो यही है कि इसके बारे में इन्फॉर्मेशन रखना, और दूसरी बात जो है इसके बीमारी होने का कारणों का आपको सही सही ज्ञान होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगर देखा जाए तो इसमें जो है ये आरएनए के कोडिंग से बने होते आरएनए, ठीक है, और वायरल कैप्सूल भी आपको दिखेगा इसमें कार्ड सेक्शन में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक बीमारी है, और इसके बारे में आपको भी गंभीर होने से सोचने की ज़रूरत भी है, क्योंकि कहते हैं ये बीमारी फैलने के कई कारण हैं। चलिए देखते हैं उन कारणों की हम बात करते हैं जिसकी वजह से ये बीमारी जो है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। देखिए यहाँ पर आपको बहुत ही जो है सुचारू और शांत दिमाग से समझने की ज़रूरत है, क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट बात करने जा रहे हैं, संचरण विधि। क्योंकि ये बीमारी बहुत कॉमन है और कहते हैं ये जान लेके ही छोड़ती है। ना तो इसका कोई वैक्सीन बना है, ना कोई इसका इलाज है। इसका इलाज एक ही होता है कि आप अपना ह्यूमन सिस्टम तगड़ा करके रखिए, लेकिन आप समाज में जीने लायक भी नहीं रह जाती हो, क्योंकि समाज इतना उत्पीड़न करता है व्यक्ति को कि कहते हैं ना उसको जीना भी दुश्वार हो जाता है। इसलिए जितना हो सके इस तरह की बीमारी से बचा जाए, यही सबसे फायदेमंद रहता है। अगर इसके फैलने की बात करें तो ये आपको ये पता होना चाहिए कि संक्रमित व्यक्ति के साथ यौन संपर्क से, यानी जो है असुरक्षित जो है सेक्स करने से जो है ये बीमारी फैलती है, ठीक है, यानी यौन संपर्क से ये फैलती है। भारत में सबसे सामान्य मानव प्रतिजहिंता विषाणु यानी एचआईवी ट्रांसमिशन के संचरण का पथ जो है असुरक्षित इंटरलिंगिंग यानी हेट्रोसेक्सुअल संभोग या फिर मिथुन है। देखिए ये हमारे देश में सबसे बड़ा जो है ये आकर्षण होती है, कहते हैं गलत कदम जो है लोग उठाते हैं, ठीक है, कहते हैं कभी भी अगर पति पत्नी आप विवाहित हो तो पति पत्नी एक दूसरे के ऊपर वफादार रहे, यही सबसे इम्पोर्टेंट इस बीमारी का बचने का तरीका है। अगर मान लीजिए आप दूसरे व्यक्ति से शारीरिक संपर्क बनाते हो, शारीरिक संबंध बनाते हो, और मान लीजिए उसको एड्स रहा हो तो आपको भी एड्स हो जाएगा, इसमें कोई तो राय नहीं है। तो इसलिए जो है सबसे बड़ा इस बात को भारत में बताया गया कि लोग जो है सेक्स के प्रति जो है काफ़ी आकर्षित रहते हैं। तो आकर्षित रहते हैं तो ये भी आपको ध्यान रखना होगा उस समय, कहीं आप एड्स को तो निमंत्रण नहीं दे रहे हो। बेसिकली आप सेक्स से बहुत खुश हो जाओगे, लेकिन बीमारी जो है ज़िंदगी भर के लिए आपकी खुशी नष्ट कर देगा। तो इसमें आपको सोचने की ज़रूरत है कि आप ईमानदार रहो, कहते जितना हो सके अपने पार्टनर के प्रति वफादार रहो, यही आपकी इसमें गुण को दर्शाता है। अगर ऐसा नहीं करते हो तो ये बीमारी जो है आए फैलने की चांसेस बढ़ जाता है। और याद रखना कि इसका कोई इलाज भी नहीं है। अगर आपने ऐसा किया तो आप याद रखना कि आप 5 या 6 साल से अधिक ज़िंदा रहना आपके लिए संभव नहीं रहेगा। तो ये बहुत ही गंभीर और बहुत ख़तरनाक बीमारी है। दूसरी बात अगर हम करें तो इसमें जो है संक्रमित व्यक्ति द्वारा प्रयोग की गई उसी सुई के दोबारा प्रयोग में लाने से होता है। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति अगर ड्रग्स ले रहा है, उसके अंदर जो है एचआईवी की वायरस पहले से मौजूद है, और वो अपने जो है नसों में लेता है, ड्रग्स ले रहा है, और आप भी उसी सुई का इस्तेमाल करते हो, तो याद रखना कि आपको भी एड्स हो चुका है। क्योंकि उस व्यक्ति को एड्स था तो आपको भी होगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा भी ब्लड कॉन्टैक्ट होगा तो एड्स होना स्वाभाविक बात होती है। और ये मैक्सिमम उन क्षेत्रों में देखा जाता है जहाँ व्यक्ति जो है ड्रग्स लेते हैं। तो ड्रग्स से जितना बचोगे उतना एड्स से बचने की चांसेस आपकी बढ़ जाती है। कहते हैं मानव प्रतिजहिंता विषाणु यानी ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस एचआईवी युक्त जो है रुधिर चढ़ाने से भी होता है। मान लीजिए कोई व्यक्ति का आपने जो है ब्लड डोनेशन कैंप में ब्लड लिया, अब वो एचआईवी पॉजिटिव था, और क्या हुआ, गलती से क्या हुआ, डॉक्टरों ने इसका जो है एचआईवी टेस्ट नहीं किया,
तो अगर यही ब्लड किसी और दूसरे व्यक्ति में चढ़ाया जाए तो जर्नल सी बात है कि उसको भी HIV ग्रसित हो जाएगा। इसलिए इसमें जो है डॉक्टरों को बहुत ही समझदारी से और सोच विचार करके जो है ब्लड डोनेशन करवाना चाहिए और देखना चाहिए किसी में एड्स का जो विषाणु तो नहीं है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर रख दिया मैंने जो आपको समझना है। अगर देखा जाए तो आगे जो है संक्रमित व्यक्ति के अंग का प्रतिरोपण, यानी जो है आपको पता ही है कि बहुत से ट्रांसप्लांटेशन होते हैं, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन होते हैं, तो इससे भी बीमारी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसमें कहते हैं जब भी ट्रांसप्लांटेशन होती है तो इसमें सावधानियां बरतने की अत्यंत महत्वपूर्ण बात रखता है, क्योंकि अगर इस बात का अगर ध्यान ना दिया जाए तो वो व्यक्ति के बेशक लिए आप अंग ट्रांसफ़र कर रहे होगे लेकिन वो जो है जीवन में ज़्यादा दिन जिंदा रहना उसके लिए संभव नहीं रहेगा, क्योंकि आपने सावधानियां नहीं बरती, ठीक है, और आपकी वजह से क्या हुआ कि ये व्यक्ति जो था HIV एड्स से पीड़ित हो गया। अगर आगे बात देखा जाए तो संक्रमित व्यक्ति के अंग जो है प्रतिरोपण के बारे में तो आपको बता ही मैंने दिया है। उसके बाद कृत्रिम गर्भधारण, देखिए आज बेशक लिए हम IVF को जो है बहुत चमत्कारी नाम दे रहे हैं लेकिन यहाँ बताया कृत्रिम गर्भधारण, यानी जो आर्टिफिशियल होती है गर्भधारण उससे भी HIV होने के चांसेस बढ़ जाता है। तो कहते हैं बहुत चीज़ें जो हैं हमारे लिए खतरनाक भी होता है कि कृत्रिम गर्भधारण करने से भी HIV खतरा बना रहता है, तो ये बड़ी ध्यान देने वाली बात है। प्रसव के समय माँ से शिशु को भी होना, मान लीजिए प्रसव के दौरान जब बच्चा शरीर से बाहर निकल, देखिए अगर बच्चा गर्भ में है तो HIV से वो सुरक्षित है क्योंकि ब्लड जो है छान के उसके बॉडी में जाता है, लेकिन जब प्रसव होती है तो बच्चे और माँ का ब्लड कुछ हद तक जो है अलग से मिलता है क्योंकि वो प्लेजेंटा से दूर हो जाता है, तो इस वजह से जो है प्रसव के दौरान शिशु में भी होना संभव है। और दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट जो फैलने का कारण बनता है वो है नाइयों के द्वारा। मान लीजिए कोई नाई है, अगर किसी को बाल काट रहा है, ठीक है, उसको उस तरह लगाया है, अगर वही उस तरह आपको भी यूज़ कर रहा है तो 100% आपको भी एड्स होने के चांसेस बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि वो एक ही ब्लेड यूज़ किया। मान लीजिए कोई व्यक्ति अगर एड्स से पीड़ित है और वो नाई के पास आ गया है और वो अपना दाढ़ी या कुछ भी बनवाया है, तो मान लीजिए उसने उस तरह का उपयोग किया है, अगर वो इस तरह जो है गलती से थोड़ा कट भी लग जाती, थोड़ा सा भी कट लगती है, क्योंकि मुझे पता है कि दाढ़ी बनाते टाइम में थोड़ा बहुत कट लग ही जाती है, तो वो ब्लड जो होगा उसी ब्लेड पे आ जाएगा और दोबारा वो व्यक्ति जो है दूसरा इस तरह इस्तेमाल करेगा, दूसरे व्यक्ति को इस्तेमाल करेगा, तो वही उस तरह में जो ब्लड लगा हुआ होता है तो इससे अगर मान लीजिए उसमें भी कट पड़ जाता है तो 100% जो है इसको एड्स हो जाता है। तो ये बात जो है बड़ी समझदारी से देखने वाली बात है कि जब भी आप अगर नाई के पास जाते हो देखना कि वो ब्लेड चेंज कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो कहते हैं अपनी समझदारी भी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर रखता है। साथ में अगर मान लीजिए कहीं डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर इंजेक्शन का इस्तेमाल करता है, ठीक है, कहते हैं कई कई व्यक्ति जो होते हैं इतना लालची होते हैं कि इंसानों के जानों से खेल जाते हैं, तो कई बार तो ये भी देखने को मिलता है कि डॉक्टर क्या करता है एक ही इंजेक्शन से कई व्यक्तियों के जो है इंजेक्शन दे देता है। मान लीजिए वो इंजेक्शन एक इंजेक्शन का प्रयोग कर रहा है और उसमें जो है क्योंकि इंजेक्शन जो होता है ब्लड कॉन्टैक्ट में जाता है और उसमें ब्लड के बूंद तो लगते ही लगते, जनरल सी बात है, अगर वही इंजेक्शन अगर दूसरे व्यक्ति पर प्रयोग करता है और वो व्यक्ति पहले से एड्स से ग्रसित था, अगर वही दूसरे स्वास्थ्य व्यक्ति पर सिरिंज का इस्तेमाल करता है तो उसको भी एड्स होने के चांसेस 100% रहता है। तो आप जब भी अगर डॉक्टर के पास जाते हो ब्लड टेस्टिंग के लिए, कहीं लैब में जाते हो, तो देखना कि वो व्यक्ति जो है आपके सामने रेपर फाड़ते हो, क्योंकि रेपर फाड़ने से ये पता लग जाता है कि वो सील बंद था, ठीक है। तो ये कहते हैं ये देखने वाली बात नहीं, लोगों को जागरूक होने वाली बात है, क्योंकि कहते हैं ना एक की गलती की वजह से दूसरे को जो है लाइलाज बीमारी मिल जाता है, तो इससे जो है उसके जीवन भी नष्ट हो जाता है। तो जो भी व्यक्ति इन चीज़ों से संबंधित से जुड़े हुए हैं उनको इन सब बातों के ध्यान रखना है, क्योंकि जब तक इंसान स्वस्थ नहीं रहेगा तब तक हमारा देश जो है स्वस्थ नहीं हो पाएगा। तो ये सारे कारणों से जो होता है एड्स फैलता है, जो कि मैंने बहुत विस्तार पूर्वक आपको समझाने की कोशिश किया है। अगर बात देखा जाए इसकी उद्भवन अवधि यानी इंक्यूबेशन पीरियड, तो ये औसत अवधि जो होता है 28 मास होती है, हालांकि ये 15 से 27 माह के मध्य ही आपको पता लग जाती है, इंक्यूबेशन पीरियड जो होती है 15 से 27 हफ्ता होती है। अगर लक्षण देखने को देखा जाए तो लक्षण में जो तो यही बात दिखती है कि उनमें निम्न लक्षण देखने को मिलता है। सबसे पहले यही बात होता है कि एक प्रकार का फेफड़ा का रोग विकसित होने लग जाता है। देखिए फेफड़ा के रोग कई कारणों से होती है, या एचमा हो या तपेदिक हो उससे भी हो जाती है, लेकिन एड्स का भी यह लक्षण रहती है कि फेफड़े को ही इन्फेक्शन करती है सबसे पहले। तो ये बात ये नहीं डर जाना है आपने कि अगर फेफड़े की इन्फेक्शन है तो एड्स ही है,
ऐसा कोई दो राय नहीं है, आपको चेकअप करवाने की आवश्यकता है। त्वचा में कैंसर भी दिखाई देने लग जाता है, यानी त्वचा में कैंसर भी इस बीमारी के कारण हो सकती है और जनरली कैंसर भी हो सकती है। तो इसमें जो है सबसे अच्छा जो है टेस्ट करवा लेना फ़ायदेमंद रहता है। उसके पश्चात देखा जाए तो तंत्रिका को भी काफ़ी प्रभावित करता है, नर्वस सिस्टम को भी ये काफ़ी प्रभावित करता है। कहते हैं मस्तिष्क बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो जाता है, जिससे स्मृति व औपचारिक शक्ति का हर्ष हो जाता है, यानी आपकी यादाश्त खत्म होने लग जाएगी और आपकी स्मृति भी सारी खत्म हो जाएगी। इसमें रक्त जो है पटकाने में प्लेटलेट्स विस्मृता थ्रोम्बोसाइट की संख्या में कमी जिसके कारण रक्तस्राव हो सकती है। देखिए इसमें जो होता है दिन प्रतिदिन जो होता है प्लेटलेट्स डाउन होते चला जाता है, जिसके वजह से अगर प्लेटलेट्स डाउन हो जाए अगर हज़ारों में आ जाए तो इंसान की मृत्यु संभव हो जाती है, क्योंकि प्लेटलेट्स जो होती है लाखों में होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगर ये हज़ारों में हो जाती है तो 70,000 से कम होती है तो इंसान को जो होता है डेंजरस स्थिति में पहुँच जाता है। तो ये बात भी बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर रखता है। अगर चरम स्थिति में फूली हुई लसिकाएं देखा जाए, ज्वार का भार में कमी दृष्टि गोचर होती है। इसमें यह भी बात होता है दोस्तों कि दिन प्रतिदिन जो दिन होता है जो है वजन कम होती चली जाती है, तो ये भी बीमारी का सबसे बड़ा कारण बनता है। रोग के जो है चरम सीमा पर रोगी 3 वर्ष के अंदर मर जाता है, यानी अगर रोग जो है चरम सीमा पर आता है तो उसका जीवन अवधि जो होती है 3 वर्ष ही होती है। लेकिन कहते हैं इस बीमारी के कारण जो है कई लोग जो है ताने भी व्यक्ति को जल्दी ही मरने पर विवश कर देता है। तो ये बातें बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर एड्स के व्यक्ति है तो एड्स जनरली ऐसे नहीं फैलता है, ठीक है। याद रखना एड्स फैलने का सिर्फ एक ही कारण होता है, ब्लड कॉन्टैक्ट। ब्लड कॉन्टैक्ट किसी भी प्रकार का हो सकता है, कि मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है एक्सीडेंट हो गया है, ठीक है, उसके बॉडी से ब्लड निकल रहा है, हम हेल्प करने जा रहे हैं, हमारे हाथ में भी कट लगा हुआ था, हमारे हाथ में भी कहीं चोट लगा हुआ था, अगर उस व्यक्ति को तुम उठाते हो या कुछ किसी से हेल्प कर रहे हो और मान लो आपको चोट लगा हुआ है, अगर आपके ब्लड के साथ उसका ब्लड संपर्क में गया तो एड्स होगा। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी तब होती है, एड्स तब होती है जब जिस व्यक्ति को आप हेल्प करो वो एड्स से पीड़ित हो या आप एड्स से पीड़ित रहे हो और आपके बॉडी से ब्लड निकल रहा हो। तो याद रखना इसमें कोई बड़ी बात नहीं, सोचने वाली बात नहीं है, हेल्प करना सबसे बड़ा परम धर्म है। लेकिन कहते हैं अपना सुरक्षा भी आपके लिए ज़रूरी रहता है, तो हर चीज़ों की जो है सोच विचार के करना चाहिए। कहते हैं अगर कोई है घायल है कोई भी व्यक्ति है तो उसका हेल्प करना अत्यंत महत्वपूर्ण है, बट अपने आप को भी सुरक्षा रखना ये भी महत्वपूर्ण है। तो ये बातें बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात रखता है, क्योंकि याद रखना कि एड्स जो होती है सिर्फ ब्लड कॉन्टैक्ट के रिगार्डिंग ही फैलती है और इसको फैलने का कोई कारण हो भी नहीं सकता और नहीं है। कहते कई व्यक्ति तो ये भी सोचते हैं कि खाना खाने से हो जाता है, हाथ मिलाने से होता है, ऐसा एड्स नहीं फैलता, ये कोरोना वायरस नहीं है, ये एड्स है। एड्स हमेशा ब्लड टू ब्लड कॉन्टैक्ट से ही फैलती है। आगे जो है रोकथाम एवं उपचार, कहते HIV संक्रमण को रोकने के लिए कोई दवा या टीका उपलब्ध नहीं है। ये तो मैंने पहले आपको बात बताई थी कि निम्न प्रकार से सावधानियाँ बरत के ही इसको जो है बचा जा सकता है। सबसे पहली बात तो इसमें यही आता है रोकथाम में कि HIV या यौन रोग से संक्रमित व्यक्ति से किसी प्रकार का यौन संपर्क नहीं किया जाना चाहिए। देखिए सबसे पहली बात तो यही आता है कि कोई भी HIV अगर व्यक्ति हो तो उसके साथ यौन संपर्क यानी जो है शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। अगर शारीरिक संबंध बनाने की कोशिश कर रहे हो तो 100% आप एड्स को निमंत्रण दे रहे हो। कहते हैं क्योंकि यौन रोग से संक्रमित जो है स्थिति में संक्रमण जनित क्षेत्र में श्लेष्मा परत की क्षतिग्रस्त करता है, इसे HIV शरीर में प्रवेश सुगम हो जाती है। क्योंकि देखिए अगर देखा जाए तो शीशम के ऊपर जो होता है श्लेष्मा लगेगा ही लगेगा, और श्लेष्मा लगेगा तो इसका मतलब है कि एड्स होगा ही होगा, क्योंकि आपको पता है कि जो भी पेनिस होती है उसके जगह पास में जो होता है खुरदुरा पार्ट होती है, तो वहाँ पर जो है श्लेष्मा लगती है और वहाँ से जो है अब्जॉर्ब भी करता है बॉडी, तो श्लेष्मा के रिगार्डिंग भी जो है HIV शरीर में प्रवेश करने का सुगम रास्ता मिल जाता है। दूसरी बात जो है इंजेक्शन या सुई का एक बार प्रयोग कर उसका जो है निपटारण भलीभांति कर दे, दोबारा प्रयोग ना करें। इसमें मैंने पहले ही आपको बता चुका हूँ कि ये ड्रग एडिशन के रूप में होती है या आप दूसरा जो होता है डॉक्टरों द्वारा जो इंजेक्शन प्रयोग किया जाता है एक बार उपयोग करने के बाद उसको जो है निपटारण कर देना सही रहता है, यानी नष्ट कर देना डिस्पोजल कर देना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, दोबारा प्रयोग नहीं करना चाहिए, ये अत्यंत महत्वपूर्ण बात यहाँ पर रखता है। अगर देखा जाए जरूरतमंद व्यक्तियों में चढ़ाए जाने वाले रक्त HIV मुक्त होना चाहिए, जो डॉक्टरों को हमेशा देख के ही चढ़ाने की कोशिश करना चाहिए कि
जो भी जरूरतमंद व्यक्ति हो उसको HIV मुक्त ही ब्लड को चढ़ाएं। वेश्यावृत्ति और समलैंगिकता को बचना चाहिए। समलैंगिकता के वजह से भी होता है दोस्तों, ठीक है, समलैंगिकता हो या वेश्यावृत्ति। कहते हैं वेश्यावृत्ति में तो आजकल आए दिन छापे पड़ते रहते हैं और आए दिन वेश्यावृत्ति की जो है कांड चलती रहती है। तो आप समझ सकते हो कि हमारे देश में एड्स कितने फैलते चले जाएंगे, क्योंकि वेश्यावृत्ति से होता है। वेश्यावृत्ति में जो होता है एक व्यक्ति कई व्यक्तियों से जो है शारीरिक संबंध बनाता है, तो उसमें से कोई भी व्यक्ति अगर HIV एड्स पीड़ित हुआ तो ये न जाने कितने व्यक्तियों को जो है HIV एड्स बना देगा। आपको पता है कि हमारे कई देश जो है यहाँ पर हमारे देश को नष्ट करने के लिए जो है बॉर्डरों पे जो है HIV एड्स पीड़ित महिलाओं को भेजता है, जिससे वहाँ जो है एड्स फैलाया सके। तो ये बहुत बड़ा जो है बायो वेपन है, जिसको बहुत खतरनाक भी कहा जा सकता है। अगर बात देखा जाए संभोग के समय सदैव जो है निरोध प्रयोग किया जाना चाहिए। अगर बात किया जाए नियंत्रण का, तो इसके में तो सबसे पहले आपको अगर कुछ भी शक लगता है तो इसके लिए आपको एलिसा टेस्ट जो है उपलब्ध है, यानी एलिसा परीक्षण से आप जो हो HIV एड्स का पता लगा सकती हो कि आप में है भी कि नहीं। कई व्यक्तियों को तो कहते हैं एड्स के नाम से ही उनकी जो होती है मृत्यु हो जाती है, उनके डर के कारण ही मृत्यु हो जाती है। तो HIV सही जाँच प्रसार करना ही अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। कहते हैं ऐसे गलती करो ही ना जो आपको जो है HIV एड्स जैसे बीमारी को निमंत्रण देने की आवश्यकता पड़ जाए, ठीक है। तो डरने की बात क्या, जब आप ईमानदार हो तो डरने की बात ही नहीं रहती, ठीक है। तो ये जरूरी बात है यहाँ है। कहते हैं अगर यौन संचारी रोग को नियंत्रण करने के 3 मुख्य बिंदु है, सबसे पहला तो यही है कि यौन साथी की घोषणा, यानी यौन साथी घोषणा जरूर सबसे जरूरी बात होता है। प्रभावित संक्रमित संपर्क की पहचान, परीक्षण और उपचार ही सबसे बड़ा इसका इलाज है। कहते हैं यौन संचारी रोगों को शिक्षा, यानी प्रभावी संक्रमण की पहचान ऑपरेशन एवं उपचार के ऊपर शिक्षा देना अत्यंत महत्वपूर्ण है। मान लीजिए ये वीडियो सभी बच्चों को अगर मिल जाता है, सभी बच्चे अगर देखते हैं समझते हैं, तो मैंने हर एक बात पे जो है बहुत विस्तार पूर्वक समझाने की कोशिश किया है। तो ये बच्चे जो होंगे 100% जो होंगे ऐसे गलत काम नहीं करेंगे जिससे एड्स फैलने की चांसेस होगा, या कहीं भी वो जाएंगे कुछ भी कराएंगे तो वो हर बातों पर अलर्ट रहेंगे। तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ ना कि ये वीडियो को जितना हो सके व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा दीजिए, क्योंकि आपके जो है दूसरा आप जो लगाते हो लव स्टोरी वाली सॉन्ग या ये सब लगा देते हो, उससे उनका सिर्फ माइंड डिस्टर्ब होता है, उनको खुश मिलता है। लेकिन अगर ये लगाते हो तो उनको कुछ ज्ञान मिलता है, क्या पता वो ये वीडियो देख के समझदार बन जाए। और मान लीजिए वो समझदार बन जाते हैं तो कई मानने में देश की भी भलाई होगी और उनके माता पिता के लिए भी ये एक अच्छा सबक बन जाता है। इसमें सोचने वाली बात नहीं है, जितना हो सके इसको शेयर कीजिए, जितना हो सके शेयर कीजिए जिससे दूसरे व्यक्तियों तक पहुंचे और दूसरे व्यक्ति भी इस बात से जो है अपना सही ज्ञान दर्शन कर सके। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर है। अगर देखा जाए यौन संचारी रोग को जो है क्रम वीक्षण यानी स्कैनिंग, रक्तदाताओं एवं बच्चों के प्रसव पूर्व महिलाओं को जो है सीरम संबंधी जाँच होनी अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। तभी आप देखते हो कोई अगर स्त्री गर्भधारण करती है तो उसको HIV एड्स भी वहाँ पर जो है चेकअप की जाती है, क्योंकि थोड़ा भी जो है भारत सरकार द्वारा थोड़ा भी शंका नहीं रहती है कि बच्चों में जो है एड्स की जो है वायरस जाए। यहाँ पर एक बात आती है HIV संक्रमण संबंधी कुछ तथ्य है, कुछ फैक्ट है। कहते हैं HIV एक दुर्बल विषाणु और इसका संक्रमण आसानी से नहीं होता है। ये मानव शरीर के बाहर वायु या पानी के माध्यम से संचारित नहीं होती है। मैंने पहले ही आपको कहा था कि इसका संपर्क किसी से नहीं होती, सिर्फ ब्लड कॉन्टैक्ट से ही होती है। कहते हैं वायरस जो होती है दोस्तों, अगर शरीर से बाहर है और मान लीजिए ब्लड है, तो वो मरा हुआ के समान है, वो कोई एक्टिविटी नहीं करेगा, वो आप तक पहुंचने की कोशिश भी नहीं करेगा। लेकिन जैसे आप उसको संपर्क में जाओगे, जैसे टच करोगे, तो अगर आपके बॉडी में माध्यम है तो आपके बॉडी में प्रवेश करते ही वो जिंदा हो जाता है। यानी एक ऐसा, ये कहते हैं ना, ऐसा जीव है जो शरीर से बाहर मरा हुआ है और जैसे शरीर के संपर्क में आता है जिंदा हो जाता है। और इसका कोई अपना मेकानिज़म नहीं होती है, ये आपके शरीर के मेकानिज़म का यूज़ करता है, यानी आपके शरीर का जितना भी इम्यून सिस्टम है उसका यूज़ करने लग जाता है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो ये बहरूपिया है, ठीक है। जैसे आपने कोरोना वायरस की भी जान लिया है कि कोरोना वायरस जो है समय समय पर अपना म्यूटेशन चेंज करती रहती है, तो इससे जो है छुटकारा पाना संभव ही नहीं है। अब जीवन भर हमें कोरोना वायरस से सामना करना ही पड़ेगा, लेकिन जिनके इम्यून सिस्टम तगड़े होंगे उन पर ये कोरोना वायरस कोई प्रकार का इफेक्ट नहीं डालेगा, ठीक है।
तो ये बातें बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रखता है, ठीक है। तो ये आपको जानना जरूरी है कि HIV एड्स जो होती है वो सिर्फ ब्लड कॉन्टेक्ट से ही फैलती है, पानी, वायु या भोजन के थ्रू ये नहीं फैलती है। कहते हैं एक व्यक्ति संक्रमित व्यक्ति को छींकने या आलिंगन करने से, कीड़े मच्छरों के काटने से, एक कंधी या एक प्लेट, गिलास, रुमाल, चाकू या छुरा काटे के प्रयोग के संक्रमित नहीं होता है। यानी कोई भी चीज़ किसी व्यक्ति का, अगर HIV व्यक्ति का ही आप इस्तेमाल कर रहे हो तो उसे एड्स नहीं होगा, जब तक यौन संपर्क ना हो, जब तक जो है ब्लड संपर्क ना हो तब तक एड्स होने की चांसेस नहीं रहता है। अगर देखा जाए सार्वजनिक उपचार, शौचालय, तैरने के तालाब, फुहा घरे, टेलीफोन के प्रयोग से इसका संक्रमण नहीं फैलता है, ठीक है। इसका इस सब चीज़ों से कोई इसका वास्ता नहीं है। HIV संक्रमण जो है संक्रमित व्यक्तियों के जो है समीप पशपोष या साथ काम करने से नहीं फैलता है। यानी अगर समीप काम करते हो, साथ में खाते हो, तो इससे ये बीमारी कोई इफेक्ट नहीं करता है। कोरोना वायरस बेसिकली करता है, बट HIV एड्स में ऐसा कोई लक्षण नहीं दिखता है, सिर्फ ये ब्लड कॉन्टेक्ट से ही फैलता है। नेक्स्ट टॉपिक इज हेयर इज अ सिम्फिल्स। सिम्फिल्स हेयर इज अ कंजक्टिव ऑर्गन्स, इज अ टाइप्रोफिनमा, इज अ पोलेडियम, एज अ लॉन्ग क्रॉक्सक्रू बैक्टीरिया। द मोड ऑफ स्प्रेड हेयर सेक्सुअल कॉन्टेक्ट विद द इन्फेक्टेड पर्सन। द सिम्फिलिस हेयर, द इंक्लूजन पीरियड इज अ सिम्पटम ऑफ डिसीज, अक्कर इन अबाउट 10 to 19 डे आफ्टर द कॉन्ट्रैक्शंस, बट जनरली इज अ नोटिस इन 3 to 4 वीक आफ्टर गेटिंग इन्फेक्टेड विद द बैक्टीरिया। द नेक्स्ट हेयर इज अ सिम्पटम इज अ सिम्पटम ऑफ द सिफिलिस इज अक्कर इन स्टेज। द कॉमन सिम्पटम ऑफ सिफिलिस इंक्लूड अ फीवर एंड कोर्स ऑन द स्किन इन द थोरेट एंड द जेंटल एरिया, स्पेशली इज अ बेजीना और पेनिस एंड एनस रेक्टम इज अ माउथ। देयर इज अ थोरेट एंड द यूरिजेंटल इज स्किन स्क्वायर इन द स्किन, देयर इज अ बेजीना एंड पेनिस एंड एनस एंड रेक्टस एंड द माउथ। शो द फॉर्म इज अ राउंड एफन टू द पेनलेस एंड रशेस ऑन द हैंड, फीट एंड प्लेम। द वाइट पैचेस इन द माउथ एंड अगेंस्ट लाइक अ वॉल इन द वेरियस एरिया, हेयर फॉल इन द पैचेस फ्रॉम द इन्फेक्टेड एरिया। एंड द फिफ्थ हेयर, the hair fall is the patches from the infected area, and the sixth, the last three symptoms can be very serious. There is the last three symptoms can be very serious. They often become a internal and affected organ like a brain, nerves, liver, eyes, blood vessels, bone and joint will show up after about 10 years of getting the infection. It can be lead to the paralyzed and the blindness and dementia and senility. That is the most important symptom and prevention occur here. Having sexual intercommence with there is one person, that is the most important here. The sexual intercommence with the one person, avoiding to the prostitutions, that is the most important here. The avoiding to the prostitutions and the homosexuality, that is important. And presiding to the absences and use of condoms. And taking up straight to medical treatment and the maintaining personal hygiene. That is the most important here. The heads of gonorrhea is the next topic. The gonorrhea is the most important here. A gonorrhea is a sexually transmitted disease, mean STD, and that is often is involved with uterus, vagina, penis, cervix, anus, and the thorax as is a target site. There is a main target sites here, uterus, vagina, and the penis, cervix, and the anus, and the thyroid, there is a target site. And according to organism, there is a gonococcalis bacterium. There is a causing agent, organism here, gonococcus, as a bacterium, Neisseria gonorrhoeae. There is a Neisseria gonorrhoeae is a causing agent. And it is a grow of the multiply quickly in a warmmost area of the body, such as the cervix and the rectum and mouth. There is a grow on quickly of hair. And the mode of spread. There is a mode of spread here. Having to the multiple sex partner and increasing the risk of the contracting, it's a kind of the as unprotected sex is away or risk. Any kind of contact with the infected persons is also risky. The next year is inclusion period. About 2 to 5 days after getting infected, there are inclusion period. And here, symptom. The symptom here is the most important.
The first are the inflammations of the mucous membranes in the urethral tract. And the warning is the sensations will are passing out urine and it discharge. And ductal discomfort and pain in the joint and rushes as a flames mild as a sore throat. And in a female, it may be cause of sterility. The next is the prevention and cause. They are having the sexual contact with the only one person. That is the most important area. And avoiding to the prostitution and the homosexuality. That is the most important area. Avoiding prostitution and homosexuality. And taking antibiotics such as penicillin injections and appreciate to the medician at the appropriate time per doctor advice. In a male, zygoe is primarily affected the uterus, anus, thorax, joint and eyes. Most of the victims of this disease are teenagers and the young adult. One of advances is a complication of zygoe is the gonococcal septomasia is a blood poisoning. There is a gonococcal is a septomasia is a blood poisoning. अगला बीमारी जो है हमारा दोस्तों सिफिलिसिस. देखिए सिफिलिसिस जो होती है ये भी एक एसटीडी रोग है. ठीक है, यानी लैंग संचरीय ये भी रोग है. ये भी यौन संबंधों से ही फैलती है. कैसे रोगजनक जीव होती है ये, इसमें टैपनोमा पेलिडम्स यानी एक लंबी कंकुरट बैक्टीरिया होती है. रोग फैलने की विधि तो एक ही है, आपको पता ही है कि संक्रमित व्यक्तियों के साथ लैंगिक संपर्क होना. यानी जो व्यक्ति किसी बीमारी से ग्रसित है उससे अगर शरीर संबंध बनाया जाता है तो ये बीमारी जो है उसके शरीर में भी प्रवेश कर जाएगा. अगर देखा जाए इसके इंक्यूबेशन पीरियड तो इसका जो होता है 10 से 90 दिन के बाद जो है लक्षण स्पष्ट होते हैं. लेकिन सामान्यतः बैक्टीरिया द्वारा संक्रमित होने के 3 से 4 सप्ताह में जो है लक्षण प्रकट होने लग जाते हैं. अब देखते हैं कि इसमें लक्षण क्या प्रकट होते हैं. अगर लक्षण की बात करें तो लक्षण जो होता है सिफिलिसिस का यही होता है कि ज्वर आएगा त्वचा में, गले में, ठीक है, मूत्र जनन क्षेत्र विशेषकर योनि या शिश्न या गुर्दा मलाशय व मुँह में जो अल्सर होते हैं. यानी देखोगे कि योनि होता है, ठीक है, या शीशम होता है, गुर्दा होता है, मलाशय में जो होगा अल्सर होने लग जाएगा. व्रण गोत और जो है पीड़ित होने लग जाएगा. जो हाथों पाँव में जो है हथेलियों में दाने आने लग जाएंगे. इसका सबसे बड़ा कारण है कि हाथ पाँव में जो है हथेलियों में दाने आने लग जाते हैं. मुँह में सफ़ेद धब्बे आने लग जाएंगे. ठीक है, उरु अमूल और जांग के मूल में जो मुहासे के समान मसले आनेंगे, यानी मसल्स आने लग जाते हैं जांग के मूल्य अंगों में. संक्रमित क्षेत्र में बालों का जो है पैच में जो है झरना स्टार्ट हो जाता है. यानी संक्रमित क्षेत्र से बालों का जो है पैच में झरना शुरू हो जाती है. तो ये सबसे बड़ा जो है यहाँ पर सिफिलिसिस का जो है लक्षण है. अगर बात किया जाए इसका अंतिम चरण में तो अंतिम 3 लक्षण काफ़ी हो सकते हैं. यानी 3 लक्षण जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं. ये बेहद जो है अंदरूनी हो जाते हैं और मस्तिष्क तंत्रिका तंत्र और नेत्र रक्तवाहिका अस्थियां एवं जोड़ों को प्रभावित करती है. जो संक्रमण के 10 वर्ष बाद प्रकट होते हैं इसे पक्षघात या लकवा, अंधापन, ठीक है, और बांधता यानी बांधता स्टेरिलिटी भी हो सकती है. तो ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर मैंने बता दिया आपको. अगर बात करें इसके रोकथाम एवं उपचार की तो इसके उपचार और जो रोकथाम है कुछ हद तक HIV एड्स की तरह ही है. क्योंकि इसमें जो है केवल एक ही व्यक्ति के साथ लैंगिक संपर्क होना चाहिए. यानी संभोग आप करते हो तो सिर्फ अपने पार्टनर के साथ ही करो. किसी और के साथ करते हो तो ये बीमारी होने की चांसेस बढ़ जाता है. यानी अपने पार्टनर के प्रति सदैव वफादार रहो. उसके पश्चात जो सबसे अधिक फैलती है वो है वेश्यावृत्ति के माध्यम से. कहते हैं वेश्यावृत्ति की वजह से जो है ये बीमारी बहुत जल्दी फैलती है. तो वेश्यावृत्ति से जो है आपको दूर रहने की ज़रूरत है. नहीं तो अगर दूर नहीं रहोगे तो कहते हैं ना 10 मिनट के मजा जो है 10 लाइफ टाइम की मजा को ख़त्म कर देगा. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ रखता है. समलैंगिकता से भी बचना चाहिए. सामान्य लिंग से भी जो है आजकल बहुत फैल रहा है समलैंगिकता, तो इससे भी बचना चाहिए. समलैंगिकता का अर्थ ही होता है सामान्य लिंग. यानी लड़के लड़के जो गलत करते हैं तो इससे भी ये बीमारी बहुत जल्दी फैलती है. तो समलैंगिकता से बचना ही सबसे बड़ा उद्देश्य होना चाहिए. और वेश्यावृत्ति से तो बचना चाहिए तो चाहिए ही. क्योंकि वेश्यावृत्ति से सिर्फ आपका घर नष्ट होगा, ठीक है, आपका जो है कहते हैं शरीर इच्छा खत्म नहीं होगी. उसके पश्चात है संयम बरतना एवं कंडोम का प्रयोग करना. देखिए कंडोम का प्रयोग करने से तो यही होता है कि बहुत से बीमारी से आप छुटकारा आपको मिल जाता है. क्योंकि ये जो होता है शरीर संबंध बनाते समय भी
ये शरीर के संपर्क में नहीं जाता है, आपका सिस्टम जो है नहीं जाता है शरीर के संपर्क में, तो इससे जो है कॉन्डम हमें बीमारियों से बचा लेता है। कहते हैं व्यक्ति का स्वच्छता रखना उचित जो है, औषधि उपचार लेना भी अत्यंत इम्पोर्टेंट है। कहते हैं शरीर की स्वच्छता भी रखना बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहाँ पर रखता है। हमारा अगला टॉपिक जो दोस्तों है सुजाक यानी गोनाराई, नेसेरिया गोनाराई जो है, गोनाराई के नाम से ही जाना जाता है जिसे हम सुजाक भी कहते हैं। कहते हैं ये भी जो है एक यौन संबंधित रोग है यानी लैंग संचरी रोग है, इसको एसटीडी के नाम से भी जाना जाता है। इसमें संक्रमण के लक्षण क्षेत्र जो है मूत्र मार्ग होता है, योनि होता है, शीशन होता है, गर्भाशय होता है, गीवा होता है, गुर्दा और गला होता है। तो ये जो है जनन अंगों को ही प्रभावित करता है, तो ये जनन अंग जो है काफ़ी इसमें संवेदनशील होते हैं। कहते हैं रोगजनक जीव जो होता है इसमें जो है नेसेरिया गोनाराइया नामक गोनोकायलस बैक्टीरिया के कारण होता है, यानी गोनोकायलस जो बैक्टीरिया होता है इसके वजह से ये जो गोनोरिया नाम की बीमारी होती है। ये शरीर के नम क्षेत्र जैसे गर्भाशय, मलाशय, मुंह शिक्तापूर्वक बढ़ते एवं पनपते हैं। ये जो होता है मैक्सिमम उन क्षेत्रों में बढ़ता है जहाँ काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, काफ़ी सेंसिटिव होते हैं, तो इस ऑर्गन में जो है ये काफ़ी फैलते हैं। रोग फैलने की विधि तो वही होती है, बहुत से यौन साथी होने पर इनके संक्रमण खतरा बढ़ जाता है, यानी यौन संपर्क से ही होता है, यानी असुरक्षित यौन संबंध से, संभोग से ये बीमारी सबसे अधिक फैलती है। किसी प्रकार का असुरक्षित यौन संबंध सदैव ही खतरनाक होता है, तो ये बात आपको ध्यान भी रखना है कि अपने पार्टनर के प्रति सदैव वफादार रहो, नहीं तो ये सारी बीमारियाँ आपको लग सकती है। किसी प्रकार के घाव या व्रणों आदि की संक्रमित व्यक्ति के संपर्क भी खतरनाक होती है। देखिए किसी व्यक्ति में घाव हो रखा है, व्रण हो रखा है, तो इससे भी ये जो है बीमारी आपके संपर्क में फैल सकती है, तो ये आपको ध्यान देना है। कहते हैं घावों से भी बहुत फैलती है। अगर हम इसकी इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें तो ये जो होता है 2 से 5 दिन बाद दिखने लग जाता है इसका लक्षण, यानी इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो होती है 2 से 5 दिन। अगर बात करें इसके लक्षण का तो कहते हैं जलन मूत्र पक्ष में जो है श्लेष्मा झिल्ली में सूजन और जलन आने लग जाती है, यानी मूत्र करते टाइम अगर जो है सूजन हो रही है, जलन हो रही है, तो इसका मतलब है कि ये बीमारी जो है आपको ग्रसित कर चुका है। ठीक है, इसके बाद है मूत्र त्याग के समय जो मूत्र मार्ग में अस्वस्थ बाहर निकलने के समय जलन, यानी जलन भी महसूस होती है। कभी कभी ये जो होती है दोस्तों जलन इसलिए भी आती है क्योंकि इसमें जो होता है यूरिन इन्फेक्शन हो जाती है, तो इसका मतलब ये मत समझिएगा कि यही बीमारी हो गया है। ठीक है, तो ये जलन यूरिन इन्फेक्शन से भी हो सकती है या कम पानी पीने की वजह से भी हो सकती है। तो ये कहते हैं ना सही इलाज, सही बात और सही टेस्ट भी जरूरी होता है। अगर देखा जाए तो ये गुर्दीय कष्ट भी देता है, जोरों में दर्द भी इसका लक्षण का मुख्य कारण बनेगा। हथेलियों में दाने का हो जाना, यानी हथेली में दाना, देखिए साधारण रूप से देखा जाए तो हथेली में दाने नहीं आते हैं, लेकिन इस बीमारी में जो होगा आपके हथेलियों में भी दाने आने लग जाएंगे। गले में भी हल्का व्रण या दाह दिखेगा। महिलाओं से इससे जो है बांझपन उत्पन्न हो जाती है, यानी इस बीमारी के हो जाने के बाद जो है महिलाएं बच्चे को जन्म देने में सक्षम नहीं रह जाती है, तो इस बीमारी से जो है महिलाओं को बचना अत्यंत महत्वपूर्ण है। और बचने का तो सबसे बड़ा साधन यही है कि किसी व्यक्ति से यौन संबंध न बनाए। अगर देखा जाए रोकथाम एवं उपचार, तो आपको पता ही है कि ये एसटीडी बीमारी के उपचार जैसा ही है, चाहे एड्स हो, चाहे आपको सिफिलिसिस हो, सब उसी के जैसा ही है। कहते हैं केवल एक ही व्यक्ति से शारीरिक संपर्क या संभोग रखें। अब यही बात सब जगह आया है, तीनों बीमारी में आपने देखा ही होगा कि तीनों बीमारी में जो है सबसे पहला बात तो यही रहता है कि अपने पार्टनर के प्रति सदैव वफादार रहो, किसी दूसरे व्यक्ति के साथ जो है लैंगिक संपर्क ना करो, यानी असुरक्षित संबंध ना बनाओ, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। वेश्यावृत्ति और समलैंगिकता से बचे। देखिए दूसरा बात वही आता है, ये सब जगह यही बात आया है कि यहाँ पर जो है वेश्यावृत्ति जो कि बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है, और समलैंगिकता से भी बचना बहुत जरूरी रह जाता है। चिकित्सा के जो है परामर्श के अनुसार जो है एंटीबॉडी जैसे पेनिसिलिन और इंजेक्शन या उचित समय या उचित दवाई का प्रयोग करना अत्यंत महत्वपूर्ण रहता है। पुरुषों में सुजाक जो है मुख्यतः मूत्र मार्ग में हो जाता है, गुर्दा में, गले में, जोड़े, नेत्रों को प्रभावित करता है, ये पुरुषों में होती है। बहुत से जो है किशोर या नवव्यस्क इसके शिकार होते हैं, यानी सबसे अधिक जो होते हैं जो 18 साल के व्यक्ति होते हैं जिसमें सेक्स के प्रति काफ़ी जिज्ञासा होती है, उनमें ये बीमारी काफ़ी अधिक फैलती है। अगर देखा जाए सुजाक का सही उपचार न होने पर लोग जो है जटिल रूप से धारण कर सकता है, यानी ये काफ़ी जटिल रूप धारण कर सकता है और इवन यहाँ तक इंसान को मृत्यु तक भी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए जो है गोनोकॉलक्स एस्टोमिया रक्त हो सकता है, यानी रक्त का भी जो है प्रसव भी हो सकता है।
Our next topic is drugs abuse and AIDS prevention. There is the most important topic here, drugs abuse and AIDS prevention. There the first, what is a drug? What is a drugs? A drugs is a chemical substance that change the way our body and mind work. There is a drugs. There is a substance of chemical. There is a change for the way of body and mind work. There is called to the drugs. A pharmaceutically is a preparation of a naturally occurring substance used primarily to be alters and the physical and mental functioning of individual is called to drug. That is the most important here. There is a alters the physical and mental functioning of individual is called drugs. What is a drugs abuse? When drugs are taken to medical reason to treat or cure disease. The both and mental is called the medication and therapeutic drugs. But drug abuse occurs when drugs are taken without medical reasons and without medical provisions. Especially then are taken in amount of strength, frequency and manner that damage the physical and mental functioning of individually is a cough, syrup, painkiller and the tranquilizer are the some common medicines that token are abused. Drug abuse also occur when to contain of chemical that have no medical use or benefit are taken, such as sanitizing glue and the solvent. The extent of drugs abuse is depend on the quantity of drugs being taken. There is a extent to drugs abuse depend on the quantity of drugs when you taken and matter or frequency of it is a consumption and drugs abuse lead to the many serious physical, emotion and social problem. There are drugs abuse lead a many serious physical, emotional and social problem. There is the most important here. And the next, what are the effects of drug abuse? The drug abuse lead to be a number of short-term and long-term effects that are detrimental or to health. The first here, short-term effects. Here the short-term effect, these are the effects that appear instantly or a few minutes after the intakes of drug. There is a short-term effect. The effect include a sense and well-being of pleasant dominance. And second here, long-term effect. There is a long-term effect. Second, there is a constant and exclusive use of drugs over a long period can is causing both physical and mental damage and illness. This includes a failure in the endemic study, employment and the interpersonal relationship. Functional surroundings increase the risk of contracting STIs and increase a risk of the being involved in the vascular accidents. Adults stop thinking of everything in the life expect when and how they will be get their next drug dose. They will be do anything to the dose, including committing crime such as thief and in a container case even murder. They had some basic fact here. Teenager sometimes try to smoke to drink just to see how it feels, but they do not start using drugs on the regular basis. And what is the harm is try to the drugs just to see how it's a fail. That is the most important for teenagers. And ideally, there is no need for try out of smoke and drink. But there is a great difference between to try out of smoking or drinking compared to drugs. And here, the smoking and drinking ones are every professionally does not be a way lead to the addictions. But drugs are very powerful chemical that can causes of is a profound of alternative in the metabolism of body and it's a chemistry of brain. Even the single dose of powerful drugs can start with the addiction of process. When one mind and the body become addicted to a drugs, stopping drugs produce very unpleasant and distresses a mental physical symptom. This make our addiction of proceed with the uses of the drugs. Addict of cannot give
अब देयर इज अ हैबिट यूजलेस देयर गेट अ मेडिकल ट्रीटमेंट एंड काउंसलिंग. यू शुड बी नॉट बी अ बोस्ट अबाउट योर स्ट्रॉन्ग विल पावर एंड सीम देयर यू कैन एक्सपेरिमेंट विद द ड्रग्स विदाउट बिकमिंग एडिक्टेड. एंड द अवे कीप अवे फ्रॉम ड्रग्स. Do not allow to yourself to the succumb to be a pressure by friends and as acquaintance. If you remind forms your resolve, you can prevent your life from begin run. दोस्तों यहाँ पर जो हमारा है टॉपिक औषधियों का दुरुपयोग एवं इसकी रोकथाम. देखिए बहुत से औषधि जो होती है जीवन रक्षक औषधि होती है, लेकिन अगर इसी को ये अधिक अमाउंट में ले लिया जाए तो ये जो होता है एक जो है दुरुपयोग होता है, यानी नशा का जो है चीज़ बन जाती है. औषधि एक रासायनिक पदार्थ है जो कि हमारे शरीर एवं मस्तिष्क कार्य पथ में परिवर्तन करता है. जब जो है फार्मास्यूटिकल्स निर्मित प्राकृतिक पदार्थ का उपयोग मुख्यतः किसी व्यक्ति के शरीर और मानसिक कार्य परिवर्तन के लिए किया जाता है तो उसे औषधि कहते हैं, क्योंकि औषधि जो होती है हमारे शरीर के बहुत सी बीमारियों को दूर करने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होता है. लेकिन अगर मान लीजिए इसी जो है औषधि का आप दुरुपयोग करते हो तो वो जो हो जाता है ड्रग्स एडिक्शन में आ जाता है. कहते हैं मादक द्रव्य जो है दुरुपयोग क्या है. अब मादक द्रव्य दुरुपयोग क्या है, जब मादक द्रव्य किसी रोग से इलाज में शरीर मानसिक में प्रयोग की जाती है तो उन्हें हम औषधि का प्रयोग या उपचार या चिकित्सालय औषधि यानी थेरेप्यूटिक ड्रग्स कहते हैं. लेकिन जब मादक द्रव्य दुरुपयोग तब होता है जब औषधि बिना चिकित्सा आवश्यकता के ली जाती है, यानी जो है चिकित्सा के बिना सलाह से आप स्वयं ही ले लेते हो. जैसे विशेषकर जब जो है शक्ति अनबराबरता का एवं तरीके वैश्विक शरीर और मानसिक कार्य क्षमता में क्षति का कारण बनता है. खांसी के अगर देखा जाए खांसी का जो है शरबत दर्दनाक पेन किलर और प्रशासनिक जो है टेनेजर जो है टैनिक्वेलर्स कुछ सामान्य औषधि है. आपने देखा होगा कि किसी क्षेत्र में अगर शराब बंद कर दिया जाता है तो वहाँ पर जो है लोग कफ सिरप को ही पूरा बोतल एक साथ ही पी जाती है, क्योंकि कफ सिरप में जो दोस्तों होता है वो होता है अल्कोहल से बना हुआ होता है और उसमें कई मात्रा में जो है अल्कोहल की ही डाली होती है, तो लोग क्या करते हैं इस अल्कोहल का ही यूज़ कर देते हैं. देखिए अगर आप डॉक्टर के परामर्श के अनुसार अगर कुछ एमल अगर पीते हो तो ये दवाई कहलाती है, लेकिन अगर यही पूरा बोतल एक साथ पी जाते हो तो ये दवाई नहीं कहलाती है, वो एडिशन कराता है, ये जो है मेडिसिन का दुरुपयोग कहलाता है. अगर हम पेन किलर की बात करें तो पेन किलर भी एक ऐसा दवा होती है जिसमें शरीर को काफ़ी रिलैक्स देती है, तो लोग क्या करते हैं पेन किलर भी कई अमाउंट में खा लेते हैं, तो ये भी जो है गलत उपयोग होता है. अगर हम प्रशांतक की बात करें ट्रैंक्विलाइजर की बात करें तो ये भी एक औषधि होता है, लेकिन लोग जो है इसका बहुत ही जो है दुरुपयोग कर रहे हैं. विशेष रसायनों जिनका कोई औषधि लाभ नहीं है जैसे ग्लू या विलायक में घुलन भी औषधि दुरुपयोग के अंतर्गत आता है. औषधि दुरुपयोग की सीमा ली जा रही औषधि गुणवत्ता पारमर्थवा उसके उपभोग पर निर्भर करती है. औषधि दुरुपयोग में कई गंभीर शारीरिक मानसिक और सामाजिक जो है दुष्परिणाम देखने को भी मिला है, क्योंकि कहते हैं अगर देखिए कोई चीज़ को अगर अपनी मात्रा से अधिक ले रहे हो तो वो जो होता है हमारे शरीर पर विपरीत प्रभाव ही डालता है. बेशक ही कुछ समय के लिए आपको नशा दे देता है लेकिन ये शरीर को जो है कई मानने में जो है नुकसान ही पहुँचाता है. तो ये जो है हमारे समाज के लिए हमारे शरीर के लिए और हमारे मानसिक विकार के लिए और जो है काफ़ी खतरनाक सिद्ध भी रहता है. अगर देखा जाए मादक द्रव्य के दुरुपयोग नशे की लत के क्या प्रभाव पड़ते हैं, कहते हैं मादक द्रव्य दुरुपयोग का कई अल्पकालिक और दीर्घकालिक हानिकारक प्रभाव स्वास्थ्य पर पड़ता है, जो कि जर्नली बात है. अगर देखा जाए तो अल्पकालिक प्रभाव जो होती है शॉर्ट टर्म इफेक्ट जो होती है, ये प्रभाव नशा लेने से तुरंत बाद या कुछ मिनट बाद दुष्गोचर हो जाती है. जैसे ही आप नशा वाले पदार्थ लेते हो तो आपके बॉडी में जो है नशा चढ़ जाता है. इस प्रभाव के अंतर्गत जो है तंदुरुमस्ती अनुभव और आनंददायक जो उन्हें दीपन आदि आते हैं, यानी आपको लगता है कि हम दूसरी दुनिया में पहुंच गए और इस चक्कर में जो कई गलत काम भी कर जाते हो. तो ये चीज़ें जो होती है मादक लेने से जो है कई मानने में आपका जो है शरीर पे बहुत बुरा प्रभाव डालता है. उसके पश्चात दीर्घकालीन प्रभाव, देखिए लॉन्ग टर्म इफेक्ट क्या होता है. अनवरत एवं अधिक मात्रा में जो है दीर्घकाल तक नशा लेने से जो है शारीरिक व मानसिक क्षति व रूप उत्पन्न हो सकती है. इसके अंतर्गत जो है शैक्षिक रोजगार संबंधी आपसी जो है संबंधों में असफलता ही मिलेगी. अधिक क्षति यौन रोगों के संक्रमण का अधिक भय एवं मोटर दुर्घटनाएँ आती है. नशे के आदि व्यक्ति केवल नशे के जो है उंगली खुराक के विषय में ही चिंता करते हैं, इन पाने के लिए चोरी हत्या भी कर सकते हैं. तो ये तो बात जनरली है कि अगर जिन व्यक्तियों को जो है इन जो है ड्रग एडिक्शन यानी जो है मादक पदार्थों की जो है
आदत लग जाती है, वो कोई भी गलत काम करने से जो है हिचकते नहीं हैं, वो सारे गलत काम कर जाते हैं जो कि समाज के लिए और देश के लिए काफ़ी खतरनाक सिद्ध होता है। अगर हम यहाँ पर एक मूलभूत तथ्य देखें यानी फैक्ट देखें तो आपको पता लगेगा कि किशोर कभी कभी धूम्रपान या मदिरापान अनुभव करने के लिए करते हैं, लेकिन ये मादक द्रव्य का नियमित रूप से प्रयोग नहीं करते हैं। मादक द्रव्यों के जो है आजमाने से क्या फ़र्क पड़ता है ऐसा ये मानते हैं। आदर्श रूप से अगर धूम्रपान और मदिरापान का अनुभव करने कोई आवश्यक नहीं है, क्योंकि ये चीज़ें जो है शरीर के लिए और हमारे जीवन के लिए भी खतरा का विषय बना देता है। लेकिन धूम्रपान या मदिरापान का एक बार के अनुभव तौर पर करना और मादक द्रव्य का अनुभव पाने के लिए प्रयोग करना, दोनों में बड़े ही अंतर होते हैं। क्योंकि कहते हैं अगर आप एक बार यूज़ करते हो तो तुम्हें बार बार करने की आदत पड़ जाती है, इसलिए कहते हैं बुरे चीज़ों को कभी भी अपने आसपास भटकने ना दो, क्योंकि बुरा चीज़ सदैव बुरा ही होता है, उसको ना तो समाज अच्छा कहता है ना तो आप स्वयं भी उसको अच्छा नहीं कहते हो। लेकिन कहते हैं ना कि लोगों के लालच, लोगों की जो तृष्णा है वो इसको बर्बाद करने पर अतुल है। अगर बात करें एक बार या आधा कदम धूम्रपान या मदिरापान से सदैव नशे की लत नहीं पड़ती है, लेकिन मादक द्रव्य बड़ी शक्तिशाली रसायन है जो कि शरीर के उपचार में मस्तिष्क एवं जो है रासायनिक परिवर्तन उत्पन्न कर देते हैं। यहाँ तक कि एक शक्तिशाली ड्रग्स की मात्रा एक खुराक नशे की प्रक्रिया को आरंभ कर देती है। जब किसी का शरीर मस्तिष्क नशे का आदि हो जाता है तो उसमें ड्रग्स को छोड़ने के बड़े जो है अरुचि पीड़कनादायक और लक्षण दृष्टिगोचर हो जाते हैं। कहते हैं अगर एक बार आपको अगर लक्षण पड़ गया, आदत पड़ गया, तो उसको छुटकारा पाना बहुत ही दृष्टिगोचर होता है, बहुत ही मुश्किल होता है। इसे नशे का आदि व्यक्ति को नशे का प्रयोग करते रहना ही चाहता है, तभी तो कहते हैं ड्रग्स कभी लेने की आवश्यकता नहीं होती है, नहीं तो ये बहुत खतरनाक आपके लिए रहेगा। नशे के आदि लोग बिना औषधि उपचार या परामर्श के अपनी नशे की लत नहीं छोड़ पाते हैं, क्योंकि इसको छोड़ना भी बहुत ही दुष्कर कार्य होता है। अगर बात करें कि आपको यदि दृश्य इच्छा शक्ति के बारे में शौकी नहीं घबराना चाहिए, यह डिंग नहीं मारना चाहिए, डिंगा भी मारना जो है बहुत बड़ी बात होती है, और यह नहीं मान लेना चाहिए कि आप बिना आदि बने ड्रग्स का प्रयोग कर सकते हो, तो ये बहुत गलत फहमी में आप पड़े हुए हो। क्योंकि कहते हैं ना कोई चीज़ की अगर आदत पड़ गई है, अगर आपने एक बार लिया दोबारा आपका इच्छा कर रहा है लेने का, तो इसका मतलब है आप उसके आदि हो चुके हो। ये नहीं होगा कि आज ले लेता हूँ कल तो नहीं लूँगा, ऐसे नहीं होता है। बच्चे हो या व्यक्ति क्या कहते हैं आज लिया है कल नहीं लेंगे, फिर कल ले लेते हैं, फिर कहते हैं नहीं परसों नहीं लूँगा, फिर परसों भी ले लेते हैं। इससे क्या होता है वो धीरे धीरे उसके आदि हो जाते हैं और वो जो होता है उनके शरीर पे विपरीत प्रभाव डालने लग जाते हैं। और कहते हैं ड्रग्स सदैव दूर रहें, अब अपने मित्रों या परिचय द्वारा दिए जा रहे दबाव को जो है भलीभूति न हो। यदि आप जो है दृढ़ प्रतिरक्षा रहेंगे तो अपने जीवन को जो है नष्ट होने से बचा पाएंगे। यानी हमेशा हमें जो है अपने आप को बिल जो है पावर को स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है, तभी जो है इस बीमारी से आप जो है बहुत आसानी से बच सकते हो। जब तक आपके बिल पावर स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तब तक आप कुछ भी करने लायक नहीं रहोगे। तो इसी के साथ दोस्तों हमारा चैप्टर खत्म हो जाता है। आगे का चैप्टर इंपॉर्टेंट है तो अगला चैप्टर देखना मत भूलना, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। लेकिन आपको पता है कि देखिए दोस्तों ये बहुत बात इंपॉर्टेंट रखता है कि ये सब बातें जो है सिर्फ त्रिपान सेंटर में ही आपको मिलेगा। कहीं भी आप अगर पढ़ने जाओगे, कहीं भी अगर वीडियो देखोगे तो वहाँ पर सिर्फ टॉपिक में जो है थोड़ा मोड़ा बता देते हैं और जो जनरली बातें होते हैं वो कोई नहीं बताता है। लेकिन त्रिपान सेंटर का जो है एक ही उद्देश्य है कि बच्चों को सही ज्ञान और सही मार्गदर्शन मिले, जिससे वो अपना जीवन को सुचारू रूप से चला सके। तो इसमें जो है त्रिपान सेंटर के साथ आप भी भागीदारी बनो। देखिए दोस्तों गलत काम करने के लिए हर कोई मना करेगा, लेकिन अच्छे काम करने के लिए कोई मना नहीं करेगा। जितना हो सके इसको व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाइए, जिससे कि दूसरे व्यक्ति भी इस वीडियो का ज्ञान जो है प्राप्त कर सकें और एड्स के बारे में भी जान सकें। साथ में इस बीमारियों जितने सारे बीमारी की चर्चा की है इस लेसन में, उस सारी बातों को दूसरे व्यक्ति भी जान सके। कहते हैं सिर्फ पढ़ने वाले बच्चों के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट नहीं है, हर एक व्यक्ति के लिए इम्पोर्टेंट है जो कि है अपने जीवन को जो है सुचारू और अच्छे ढंग से चलाना चाहते हैं। तो इसमें आपको अधिक कष्ट करने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आपने क्या करना है YouTube से लिंक को जो है कॉपी करके WhatsApp स्टेटस पे लगा देना है।